हेलो क्लास, आज हम लोग ऑस्कल्टेशन ऑफ लंग साउंड चैप्टर देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, लंग ऑस्कल्टेशन ये सबसे इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है हमारे क्लिनिकल प्रैक्टिस में। जब भी हमारे पास पेशेंट सर्दी, खांसी, बुखार या फिर पेशेंट को सांस लेने में अगर दिक्कत है तो हमें उसका पेशेंट का लंग ऑस्कल्टेशन करना बहुत ज़रूरी पड़ता है दोस्तों। हमें नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड और अबनॉर्मल ब्रीदिंग साउंड क्या है हमें मालूम होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ठीक है, इसलिए हम लोग इस लेक्चर्स में आज नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड, अबनॉर्मल ब्रीदिंग साउंड, लंग ऑस्कल्टेशन एरिया कहाँ पे करते हैं, ये सब हम लोग प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे दोस्तों। ठीक है फ्रेंड्स, बिफोर डूइंग ऑस्कल्टेशन आज द पेशेंट टू ब्रीथ डीपली। इससे क्या होता है दोस्तों, पेशेंट हम मुँह से अच्छी तरह से डीप ब्रीथ लेते हैं तो साउंड जनरेशन करने में मदद होती है दोस्तों, और हमें लंग ऑस्कल्टेशन अच्छी तरह से समझ में आती है दोस्तों। ठीक है, इसलिए हम लोग अभी लंग ऑस्कल्टेशन एरियाज देखेंगे दोस्तों अभी। ठीक है, लंग ऑस्कल्टेशन कहाँ पे करते हैं। बेसिकली दोस्तों मिड क्लेविकुलर लाइन, मिड एक्सिलरी लाइन और पोस्टीरियर स्कैपुलर लाइन में लंग ऑस्कल्टेशन करते हैं दोस्तों। मिड क्लेविकुलर लाइन कहाँ पे है, हमारे जस्ट क्लेविकल के नीचे है मिड क्लेविकुलर लाइन। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, लंग्स की एयर एंट्री पता चलती है। और मिड एक्सिलरी लाइन है जस्ट हमारे एक्सिला के नीचे है मिड एक्सिलरी लाइन है दोस्तों। ठीक है, और स्कैपुलर लाइन हमारे स्कैपुला के जस्ट नीचे, हमारे पोस्टीरियर स्कैपुलर लाइन के पीछे हमारे लंग बेस पे लंग ऑस्कल्टेशन करने हैं दोस्तों। ठीक है, एवरी लोब शुड बी एग्जामाइंड ड्यूरिंग लंग ऑस्कल्टेशन। एवरी लोब शुड बी एग्जामाइंड ड्यूरिंग लंग ऑस्कल्टेशन दोस्तों। ठीक है, इसलिए हमें अभी ऑस्कल्टेशन ऑफ द चेस्ट शुड बी मेड इन मिड क्लेविकुलर लाइन, मिड एक्सिलरी लाइन एंड पोस्टीरियर स्कैपुलर लाइन। यहाँ पे लंग ऑस्कल्टेशन करने हैं दोस्तों। अभी हम लोग प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखेंगे दोस्तों। ठीक है, अभी सबसे पहले हम लोग देखते हैं वेसिकुलर ब्रीथ साउंड। वेसिकुलर ब्रीथ साउंड क्या है फ्रेंड्स? वेसिकुलर ब्रीथ साउंड इज अ नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड। वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड इज अ नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड। इसमें क्या होता है दोस्तों, हम लोग जरा डायग्रामेटिक देखते हैं। क्या होता है, समझिए हमारा ट्रकिया है। ठीक है, ट्रकिया डिवाइड होके लेफ्ट ब्रोंकस राइट ब्रोंकस में डिवाइड हो गया। ठीक है दोस्तों, समझिए लंग्स है, लंग है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा लंग है। ये ट्रकिया लेफ्ट ब्रोंकस डिवाइड होके दोस्तों क्या होता है ये, फिर ये ब्रोंकस ब्रोंक्यूल्स में ऐसे ऐसे छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड होते हैं। ठीक है दोस्तों, ये क्या होगा कि अब ये डिवाइड हो रहे हैं। ठीक है, और ये छोटे छोटे अलवेला है। ठीक है, ठीक है दोस्तों। ठीक है, लेफ्ट ब्रोंकस डिवाइड होके ब्रोंकस ब्रोंक्यूल्स ब्रोंक्यूल्स से अलवेला छोटे छोटे ऐसे पार्ट में डिवाइड हो गया दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, जब ये एयर ट्रैवल करती है, जब ये एयर ट्रैवल करती है ना, जब ये एयर ट्रैवल करती है तो क्या होता है, ये जब ये एयर ट्रैवल ये ब्रोंक्यूल्स अलवेला में ट्रैवल करती है तो क्या करती है, ये एयर ट्रैवल फ्रिक्शन क्रिएट करती है। ये ब्रोंकियल वॉल से फ्रिक्शन एयर क्या करती है, फ्रिक्शन क्रिएट करता है। ठीक है, तो एयर क्या करता है, ब्रोंकियल वॉल्स पे ये फ्रिक्शन क्रिएट करते हैं। जब ये फ्रिक्शन क्रिएट करता है तब ये क्या करता है, साउंड जनरेट करता है। तब ये क्या करता है, साउंड जनरेट करता है। इसी को बोलते हैं वेसिकुलर ब्रीथ साउंड। इसी को बोलते हैं वेसिकुलर ब्रीथ साउंड। इसलिए ठीक है दोस्तों, क्या होता है इसमें फिर during inspiration and expiration while air is traveling through the bronchus, during inspiration and expiration while air is traveling through the bronchus, it produces friction with the bronchial walls. Sound so generated is known as a vesicular breath sound and it is a totally normal breathing sound दोस्तों। ठीक है, इसलिए इसमें क्या होता है, फिर इंस्पिरेशन इज इमीडिएटली फॉलोड बाय एक्सपिरेशन। इंस्पिरेशन के बाद जस्ट उसके बाद में एक्सपिरेशन होता है। और इसमें क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे गैप नहीं दिखता दोनों में। ठीक है, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन में गैप नहीं रहता। ठीक है, इसलिए क्या बोलते हैं इसको, इंस्पिरेशन इज इमीडिएटली फॉलोड बाय एक्सपिरेशन एंड देयर इज नो गैप बिटवीन द टू फेजेस ऑफ रेस्पिरेशन दोस्तों। ठीक है, ये हो गया वेसिकुलर ब्रीथ साउंड। इट इज अ नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड। अभी देखते हैं दोस्तों ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड। ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड में क्या होता है दोस्तों, समझिए यहाँ पे स्मॉलर लार्जर एरियाज में एयर ट्रैवल हो रही है। ठीक है, लार्जर एरियाज में एयर ट्रैवल हो रही है। लेकिन क्या होता है दोस्तों, पैथोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से व्हेन देयर इज अ डेंस कंसोलिडेशन इन द लंग पैरेंचामा इन द स्मॉलर एरियाज। मतलब क्या होता है, यहाँ पे समझो निमोनिया में ये लोअर लोब में यहाँ पे निमोनिया हो गया। निमोनिया में क्या होता है, ये स्मॉलर एरियाज में एल्वेलाई पूरा ब्लॉक है, एल्वेलाई पूरे ये प्लगम से कैसे एल्वेलाई ब्लॉक है। When there is a dense consolidation in the lung parenchyma, that is in pneumonia,
स्मॉलर एरियाज इन दैट पर्टिकुलर एरिया आर ऑब्स्ट्रक्टेड। स्मॉलर एरियाज क्या होते हैं यहाँ पे, ऑब्स्ट्रक्टेड है, यहाँ पे साउंड जनरेशन नहीं होता दोस्तों, ठीक है, यहाँ पे साउंड जनरेशन नहीं होता। साउंड जनरेशन कहाँ हो रहा है फिर, साउंड जनरेशन ओनली लार्जर एरियाज में हो रहा है, साउंड जनरेशन ओनली लार्जर एरियाज में हो रहा है दोस्तों, ठीक है। इसी को बोलते हैं फिर ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड। फिर ब्रीदिंग कौन सी हो रही है, फिर लार्जर एरियाज में, स्मॉलर एरियाज में साउंड जनरेशन हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है, इसी को बोलते हैं ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड। अभी देखते हैं दोस्तों, ठीक है, क्या होता है, व्हेन देयर इज अ डेंस कंसोलिडेशन इन द लंग पैरेंचाइमा, व्हेन देयर इज अ डेंस कंसोलिडेशन इन द lung parenchyma, that is in pneumonia, the smaller areas in that particular area, smaller areas in that particular area are obstructed। क्या होता है, smaller areas in that particular area are obstructed है, so sound generation वहाँ पे क्या नहीं होता है, so there is a transmission of sounds related to larger areas here, larger areas में sound generation होता है, लेकिन smaller areas में sound generation नहीं होता, इसी को बोलते हैं bronchial breathing sound, इसी को बोलते हैं bronchial breathing sound। इसमें क्या होता है दोस्तों, इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी फेज इक्वल रहते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, थोड़ा सा गैप दिखाई देता है दोस्तों, ठीक है, थोड़ा सा क्या होता है, गैप दिखाई देता है, इसलिए इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी फेजेस आर इक्वल, देयर इज अ गैप बिटवीन द टू फेजेस ऑफ रेस्पिरेशन, इसी को बोलते हैं ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड, ठीक है दोस्तों। अभी हम लोगों ने देखा वेसिकुलर ब्रीथ साउंड और ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड, ठीक है। फ्रेंड्स अभी देखते हैं हम लोग क्रेपिटेशंस, क्रैकल्स, रेल्स और क्रेपिटेशंस, ये तीनों के सिनोनिम्स है दोस्तों, ठीक है। इसको क्रैकल्स भी बोलते हैं, रेल्स भी बोलते हैं और क्रेपिटेशन बोलते हैं दोस्तों। टोटली इट इज अ वेट साउंड, टोटली क्या है, ये वेट साउंड है एंड ये नॉन म्यूजिकली, ठीक है, ठीक है, इसी को बोलते हैं टोटली वेट साउंड है और ये नॉन म्यूजिकल साउंड है दोस्तों, ठीक है। इसमें क्या होता है दोस्तों, फ्लूइड अकोमुलेट होता है, इसमें क्या होता है, फ्लूइड अकोमुलेट होता है इन द टोटल एल्वेलर स्पेसेस पे, क्या होता है, फ्लूइड अकोमुलेट होता है, एल्वेलर स्पेसेस में लंग बेस पे क्या होता है, फ्लूइड अकोमुलेट होता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे क्या होता है, फ्लूइड अक्यूमुलेट होता है। दीज आर द स्क्रैची साउंड्स, क्रैकल्स एंड रेल्स आर द स्क्रैची साउंड्स ऑकर इन एसोसिएशन विद द प्रोसेस दैट फ्लूइड अक्यूमुलेट इन द एल्वेलर स्पेसेस, फ्लूइड अक्यूमुलेट इन द एल्वेलर स्पेसेस और इंटरस्पेशियल स्पेसेस में। यहाँ पे क्या होता है, एल्वेलर स्पेसेस में फ्लूइड अक्यूमुलेट होता है, इसकी वजह से ये यहाँ पे स्क्रैची साउंड्स होते हैं, फ्रिक्शन क्रिएट होता है ना, यहाँ पे स्क्रैची साउंड्स होता है दोस्तों, ठीक है। दीज आर द स्क्रैची साउंड्स ऑकर इन एसोसिएशन विद fluid accumulate in the fluid accumulate in the alveolar interstitial spaces में। कहाँ पे दिखता है दोस्तों, जब भी फ्लूइड ओवरलोड में पेशेंट रहता है, नहीं तो वहाँ पे तो क्या होता है, जब भी फ्लूइड ओवरलोड में पेशेंट रहता है और पल्मोनरी एडिमा में पेशेंट रहता है, लंग बेस पे यहाँ पे एल्वेलर स्पेसेस में फ्लूइड अक्यूमुलेट होता है, फ्लूइड अक्यूमुलेट होने की वजह से इधर यहाँ पे फ्रिक्शन जो क्रिएट होता है उसको बोलते हैं क्रैकल्स, रेल्स या क्रेपिटेशंस बोलते हैं दोस्तों। इसीलिए फ्लूइड ओवरलोड में ये पेशेंट ज़्यादातर दिखाई देते हैं, इसलिए उसको वेट साउंड में कहते हैं दोस्तों, ठीक है। इट इज ऑब्जर्व ड्यूरिंग पल्मोनरी एडिमा बिगिन एट द लंग बेस, पल्मोनरी एडिमा, फ्लूइड ओवरलोड में ये सब क्रैकल्स और क्रेपिटेशंस ये दिखाई देते हैं दोस्तों, ठीक है। इसी को बोलते हैं क्रैकल्स, रेल्स, क्रेपिटेशंस और इट इज अ वेट साउंड एंड नॉन म्यूजिकल साउंड, ठीक है दोस्तों। ये हो गया क्रैकल्स। अभी हम लोग देखते हैं विजेस। विजेस क्या है दोस्तों, इट इज टोटली, विजेस क्या है दोस्तों, इट इज टोटली ड्राई साउंड, ये क्या है, ड्राई साउंड है एंड ऑब्जर्व कहाँ पे होता है, ऑब्जर्व ड्यूरिंग एक्सपिरेटरी फेज में, एक्सपिरेटरी फेज में विजेस क्या ऑब्जर्व होते हैं दोस्तों। क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे समझिए ब्रोंकस है, ठीक है, ये ब्रोंकस में क्या होता है दोस्तों, स्पाजम क्रिएट होता है, ब्रोंकस में स्पाजम क्रिएट होता है, ब्रोंकस में स्पाजम क्रिएट होने से क्या होता है दोस्तों, ये एल्वेओलर में, ब्रोंकस में स्पाजम क्रिएट होने से एल्वेओलर में एयर पहुंचते नहीं दोस्तों, ठीक है। कहाँ पे स्पाजम होता है, स्पाजम होने की वजह से एयर कैसे, एयर नैरोइंग होती है। विजेस में क्या होता है दोस्तों, इट इज अ टोटली ड्राई साउंड ड्यूरिंग, इट इज ऑब्जर्व ड्यूरिंग एक्सपिरेटरी फेज। विजेस क्या होता है, टोटली ड्राई साउंड है
इसमें ड्यूरिंग एक्सपिरेटरी फेज में देखा जाता है। विजेस में क्या होता है दोस्तों, समझो ये ब्रोंकस है, ब्रोंकस में समझो, ब्रोंकस में क्या होता है दोस्तों, ये ब्रोंकस ने एल्वेल है, इसमें क्या होता है दोस्तों, स्पाजम क्रिएट होता है। स्पाजम क्रिएट होने से यहाँ पे कैसे एरिया नैरो होता है, एरिया नैरो मतलब एरिया कम हो जाता है, कम हो जाने की सिट्टी जैसा आवाज आता है। जब भी हम लोग एरिया नॉर्मल एयर फ्लो होता है उसमें एरिया अगर कम हो गया तो क्या होता है दोस्तों, इसमें एयर फ्लो एकदम ज़्यादा होता है और एरिया कम हो जाता है, इसलिए वहाँ पे साउंड जनरेशन होता है दोस्तों, ठीक है। इट इज अ साउंड प्रोड्यूस बाय नैरोइंग ऑफ द स्मॉलर एयरवेज, क्या होता है, नैरोइंग ऑफ द स्मॉलर एयरवेज, ठीक है। विजेस आर द साउंड, इट इज अ साउंड प्रोड्यूस बाय नैरोइंग ऑफ द स्मॉलर एयरवेज बिकॉज ऑफ इन्फ्लेमेटरी नैरोइंग, स्पाजम, विस्कस पुटम, इसकी वजह से स्मॉलर एयरवेज नैरो हो जाती है, ठीक है दोस्तों। इसलिए दिस आर जनरली लो इंटेंसिटी साउंड। कैसा है इसकी इंटेंसिटी, लो इंटेंसिटी साउंड है, ठीक है। ये क्या होते हैं, लो इंटेंसिटी साउंड्स। दिस आर जनरली लो इंटेंसिटी साउंड्स टिपिकली ऑब्जर्व ड्यूरिंग एक्सपिरेटरी फेज ऑफ, ठीक है। कहाँ पे एक्सपिरेटरी फेज में दिखाई देते हैं दोस्तों, ठीक है। अगर पैथोलॉजी हमारी ज़्यादा बढ़ गई, मतलब स्पाजम ज़्यादा बढ़ गया, तो क्या होता है, एक्सपिरेटरी के साथ साथ इंस्पिरेटरी फेज में भी ये दिखाई देता है दोस्तों, ठीक है। इसलिए व्हेन एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन इज सीवियर, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन सीवियर होता है तब इंस्पिरेटरी फेज में भी ये व्हीजिंग दिखाई देता है दोस्तों, ठीक है। फिर इंस्पिरेटरी व्हीजिंग क्या है, फिर व्हीजिंग आर द टोटली ड्राई साउंड ऑब्जर्व ड्यूरिंग एक्सपिरेटरी फेज। अगर पैथोलॉजी बढ़ गई तो क्या होता है, इंस्पिरेटरी फेज में भी ये व्हीजेस दिखाई देते हैं दोस्तों, ठीक है। ये क्या है फिर व्हीजेस। अभी हम लोग देखा क्रैकर्स देखे और विजेस देखे, ठीक है। अभी हम लोग रोंका देखे। रोंका क्या है दोस्तों, विजेस तो लो इंटेंसिटी साउंड है, तो रोंका क्या है, हाई इंटेंसिटी साउंड है। ये एक विजेस का ही पार्ट है, लेकिन इसका रोंका का क्या होता है दोस्तों, हाई इंटेंसिटी रहती है। इंटेंसिटी कैसे, ज्यादा रहती है, मतलब सिट्टी जैसा आवाज रहता है ना, वो तो सब बढ़ जाता है एकदम, इंटेंसिटी हाई ज्यादा रहती है उसको, ठीक है। अभी प्लूरल रब, अभी देखेंगे प्लूरल रब। प्लूरल रब में क्या होता है दोस्तों, ये इनिशियल फेज, प्लूरेसी के इनिशियल फेज में प्लूरल रब दिखाई देता है। इनिशियल फेज प्लूरल रब कहाँ पे दिखाई देता है, इनिशियल फेज, प्लूरेसी के इनिशियल फेज में दिखाई देता है। क्या होता है दोस्तों, प्लूरल में प्लूरल का इन्फ्लामेशन होता है। प्लूरा का इन्फ्लामेशन हो जाने से पैराइटल लेयर और विसरल लेयर में फ्रिक्शन क्रिएट होता है, उसी की वजह से ये क्रैकी साउंड्स दिखाई देते हैं। उसी को बोलते हैं प्लूरल रब, इसी को बोलते हैं प्लूरल रब। प्लूरल रब क्या है दोस्तों, इट इज द इनिशियल फेज ऑफ प्लूरेसी cracky sounds. It is a cracky sound produced during rubbing of the visceral layer and parietal layer when pleura is inflamed. प्लूरल रब में क्या, प्लूरा इन्फ्लाम होता है, प्लूरा का इन्फ्लामेशन हो जाने से विसरल लेयर और पैराइटल लेयर के बीच में फ्रिक्शन होती है, उसी को बोलते हैं प्लूरल रब। ठीक है दोस्तों, अभी हम लोगों ने देखा वेसिकुलर ब्रीथ साउंड, ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड, क्रैकल्स, रेल्स, क्रेपिटेशंस, विजेस देखे, रोंकाई देखे और प्लूरल रब देखा दोस्तों, ठीक है। ये सब हमारे एरियाज लंग ऑस्कल्टेशन साउंड है दोस्तों, ठीक है। इसलिए हमें नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड एंड अबनॉर्मल ब्रीदिंग साउंड दोनों हमें पता रहना बहुत जरूरी है दोस्तों, ठीक है। फ्रेंड्स, जब भी पेशेंट हमारे पास सर्दी, खांसी या जुकाम लेके आता है तब हमें लंग ऑस्कल्टेशन करना है दोस्तों। लंग ऑस्कल्टेशन करने से पहले सबसे पहले हमारा स्टेथोस्कोप चेक करना है दोस्तों। सबसे पहले मैं हम स्टेथोस्कोप के कुछ पार्ट्स ऐसे बता देता हूँ। फ्रेंड्स, ये स्टेथोस्कोप का ईयर पीस, ठीक है, ये ईयर पीस है, ये ट्यूब है और ये चेस्ट पीस है। चेस्ट पीस में जो आगे का पार्ट रहता है इसको डायफ्राम बोलते हैं और पीछे का पार्ट इसको बेली बोलते हैं। इस स्टेथोस्कोप में सिर्फ डायफ्राम है, बेली नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये ईयर पीस हमें आगे की तरफ रखना है। ईयर पीस आगे की तरफ क्यों रखना है, मिडल ईयर के एनाटॉमी के हिसाब से ये बनवाया रहता है दोस्तों, ठीक है। इसलिए ईयर पीस हमें आगे की तरफ रखना है और ये बेली हमारा डायफ्राम है ना, डायफ्राम हमें चेस्ट पे फर्मली रखना है। डायफ्राम हमें चेस्ट पे ऐसा फर्मली रखना है दोस्तों, ठीक है।
अब सबसे पहले ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करने से पहले हम लोग स्टेथोस्कोप चेक करते हैं। स्टेथोस्कोप चेक करने के लिए हम लोग ये ईयरपीस कान में डालेंगे, ठीक है। हमें स्टेथोस्कोप चालू करने के लिए हमें सबसे पहले चेस्ट पीस को कैसे ऐसे राइट की तरफ घुमाना है, राइट की तरफ घुमाया कैसे इस चेस्ट पीस ये चालू होता है, ठीक है। अब हमें चेक करना है स्टेथोस्कोप चालू है या बंद है, क्योंकि कई बार क्या होता है ये चेस्ट पीस हमें राइट की तरफ घुमाते नहीं और बंद स्टेथोस्कोप से ही ऐसे चेक करते हैं दोस्तों, ठीक है। इसलिए पहले सबसे पहले हमें स्टेथोस्कोप चालू करना है, ये चेस्ट पीस को हमें राइट की तरफ घुमाना है दोस्तों, ठीक है। Friends, before doing auscultation, ask the patient to breathe deeply. Before doing auscultation, ask the patient to breathe deeply so that good airflow generates and we will get detailed lung sounds. ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग लंग ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें पेशेंट की कंसेंट लेना है, मतलब पेशेंट की परमिशन लेना है, ठीक है। अंकल, मेरा नाम डॉक्टर ओम प्रकाश पाटिल है। मैं आपके आज फेफड़ों की आवाज़ की जांच करने वाला हूँ। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? हाँ जी। हमें अपने पेशेंट की कंसेंट ले ली दोस्तों। ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करने से पहले ऑस्कल्टेशन अभी हम लोग देखते हैं दोस्तों, ऑस्कल्टेशन एरियाज वगैरह सब हुए देखने वाले हैं। ऑलवेज ऑस्कल्टेशन स्टार्ट विथ योर ट्रकिया। ऑलवेज ऑस्कल्टेशन स्टार्ट विथ योर ट्रकिया। ऑलवेज ऑस्कल्टेशन स्टार्ट विथ योर ट्रकिया। यू विल गेट ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड, यू विल गेट ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड। ये ट्रकिया में कैसे ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड सुनाई देते हैं। ये ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड्स जैसे ही नीचे नीचे मतलब एयर फ्लो जनरेट होता है, जब लोअर लोब्स में एयर जनरेट होती है तो ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड्स कन्वर्टेड इनटू वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड्स, ठीक है। जो ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड्स ये फिजियोलॉजिकल हो गए। जब पैथोलॉजिकल कैसे रहते हैं, पैथोलॉजिकली निमोनिया हो गया, कॉन्सोलिडेशंस वगैरह हो गया, उसमें क्या होता है लोअर लोब्स लंग्स के कॉन्सोलिडेटर रहते हैं, मतलब लोअर लोब्स लंग्स में कैसे एल्वेला में फ्लूइड वगैरह जमा रहता है कॉन्सोलिडेशन में, उसकी वजह से उधर एयर एंट्री होती नहीं है और वहाँ पे एयर जनरेट नहीं होता, इसलिए सिर्फ आवाज़ कहाँ आती है, फिर ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड आती है। वहाँ पे वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड होती है कि नहीं होती, तब ये ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड पैथोलॉजिकली रहते हैं दोस्तों, नहीं तो वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड्स और नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड्स, ठीक है। अभी हम लोग ऑस्कल्टेशन एरिया देखते हैं। सबसे पहले ऑस्कल्टेशन एरिया कौन से है? एक है मिड क्लेविकुलर लाइन, दूसरा है मिड एक्सिलरी लाइन, तीसरा है पोस्टीरियर स्कैपुलरी लाइन, ठीक है। अभी हम लोग एंटीरियरली चेस्ट ऑस्कल कैसे करते हैं ये देखेंगे दोस्तों। एंटीरियरली चेस्ट ऑस्कल करना है तो सबसे पहले हमें मिड क्लेविकुलर लाइन देखेंगे। मिड क्लेविकुलर लाइन कौन सी है? समझो ये क्लेविकल है, क्लेविकल के जस्ट नीचे जो पार्ट है ना, ये क्लेविकल के जस्ट नीचे ये मिड क्लेविकुलर लाइन है। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, तो लंग्स की एयर एंट्री पता चलती है, लंग्स की एयर एंट्री पता चलती है दोनों बायलैटरली, ठीक है। लंग्स की एयर एंट्री का इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों, जब भी हम लोग ब्रोंकियल अस्थमा के पेशेंट्स वगैरह चेक करते हैं, वहाँ पे कैसा होता है कई पेशेंट में जो ब्रोंकियल अस्थमा की जो स्टेजिंग वगैरह बढ़ती जाती है ना, ब्रोंकियल अस्थमा में क्या होता है ब्रोंकोस्पाज्म की वजह से वहाँ पे एयर एंट्री बायलैटरली रिड्यूस हो जाती है, एयर एंट्री वहाँ पे बायलैटरली रिड्यूस हो जाती है, इसलिए हमें मिड क्लेविकुलर लाइन में ये लंग्स के एयर एंट्री पता चलती है दोस्तों, ठीक है। लंग्स की अभी एंटीरियरली लंग कैसे एग्जामिन करते देखेंगे। सबसे पहले ये हो गया मिड क्लेविकुलर लाइन, ये हो गया सेकंड पॉइंट, ये हो गया थर्ड पॉइंट। ये एंटीरियरली 3 पॉइंट्स हो गए लंग ऑस्कल्टेशन के दोस्तों, ठीक है। ये एंटीरियरली लंग ऑस्कल्टेशन के 3 पॉइंट हो गए। हमारे निप्पल है ना, ये 4th इंटरकोस्टल स्पेस पे है, निप्पल हमारा 4th इंटरकोस्टल स्पेस पे है और ये एंटीरियरली लंग हमें 6th इंटरकोस्टल स्पेस तक ऑस्कल्ट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। लंग का बेस जो एंटीरियरली है ना 6th इंटरकोस्टल स्पेस पे है और जैसे जैसे लंग्स हमारे रिब्स कैसे इस एरिया में है ना, ठीक है, ऐसे इस एरिया में है, इसलिए हम लोग अभी लैटरली देखते हैं दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा अभी हम लोग लैटरली देखते हैं दोस्तों। ये मिड एक्सिलरी लाइन देखते हैं अभी। यह एक्सिला की जो मिड लाइन है ना, ये है मिड एक्सिलरी लाइन दोस्तों, ये मिड एक्सिलरी लाइन। मिड एक्सिलरी लाइन में हम लोग 6 to 8 इंटरकोस्टल स्पेस तक हम लोग ऑस्कल्ट कर सकते हैं, 6 to 8 इंटरकोस्टल स्पेस में हम लोग ऑस्कल्ट कर सकते हैं। ये एक्सिला के जस्ट नीचे मिड एक्सिलरी लाइन है। यहाँ पे दोस्तों राइट लंग्स की मिडल लोब ऑस्कल्ट करना है, राइट लंग का मिडल लोब ऑस्कल्ट करना है दोस्तों, ठीक है। मिड एक्सिलरी कैसे ऑस्कल्ट करेंगे हम फिर, मिड एक्सिलरी, ठीक है। ये हो गया मिड एक्सिलरी लाइन, ठीक है। अभी हम लोग पोस्टीरियर साइड से लंग ऑस्कल्ट कैसे करते हैं ये देखेंगे दोस्तों, ठीक है। अभी हम लोग लंग्स की पोस्टीरियर साइड से लंग ऑस्कल्ट कैसे करते हैं देखेंगे दोस्तों, ठीक है। पोस्टीरियर साइड से ये हमारा स्कैपुला है। सबसे पहले हम लोग अपेक्स देखेंगे, ठीक है। अपेक्स ऑस्कल्ट करना है, वरती बघा हाथ असे घ्या, ये अपेक्स ऑस्कल्ट करना है, 1 2 3 हो गया 4, ठीक है।
फ्रेंड्स पोस्टीरियरली हम लंग्स को 10th रिप तक ऑस्कल्ट कर सकते हैं। पोस्टीरियरली हम लोग लंग्स को 10th रिप तक ऑस्कल्ट कर सकते हैं। पोस्टीरियरली हमें लंग्स में ये क्या देखना है दोस्तों, लंग की बेस ऑस्कल्ट करना है, लंग की बेस ऑस्कल्ट करना है। मतलब जो भी क्रिपिटेशंस वगैरह है, जो कोई प्लूरल वगैरह है, ये हमें पोस्टीरियरली लंग पे ऑस्कल्ट करके पोस्टीरियरली लंग बेस पे ऑस्कल्ट करना है दोस्तों, ठीक है। पोस्टीरियरली हमें लंग्स की क्रिपिटेशंस, लंग्स प्लूरल वगैरह ये सब एग्जामिन करने हैं दोस्तों, ठीक है। पोस्टीरियरली ये सब हमने कहाँ कहाँ पे एरियाज एग्जामिन करने हैं देखा दोस्तों, ठीक है। आगे पुढे तोंड करो। अभी तक हमने लंग्स के ऑस्कल्टेशंस एरियाज वगैरह कहाँ पे करते हैं, मिड क्लेविकुलर लाइन होगी, मिड एक्सिलरी लाइन होगी, पोस्टीरियर स्कैपुलर लाइन होगी, एंटीरियर लंग एग्जामिनेशन कैसे करते हैं, लैटरली कैसे करते हैं, लंग ऑस्कल्टेशंस कैसे करते हैं, पोस्टीरियर लंग ऑस्कल्टेशंस कैसे कैसे करते हैं, ये सब हमने देखा है दोस्तों। अभी तक हमने लंग्स के नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड्स एंड अबनॉर्मल ब्रीदिंग साउंड कैसे कैसे है, कौन से देखे दोस्तों। इसका यूज करके हमें अच्छी तरह से एग्जामिनेशन करके हमें डायग्नोसिस पे जाना है दोस्तों, ठीक है। इसलिए हमें प्रॉपर लंग ऑस्कल्टेशंस कैसे है, नॉर्मल लंग साउंड्स एंड अबनॉर्मल लंग साउंड्स कौन से ये पता होना बहुत जरूरी है दोस्तों। इसलिए ये चैप्टर अच्छी तरह से हमें पढ़ना और अच्छी तरह से हमें ध्यान में रखना बहुत जरूरी है दोस्तों। और इसका क्लिनिकल यूज करके हम लोग डायग्नोसिस करके हमें ट्रीटमेंट अच्छी तरह से उसको ट्रीटमेंट देनी है दोस्तों। इसलिए चैप्टर अच्छी तरह से पढ़ना है दोस्तों। थैंक यू।